जब आप बदनजरी करते हैं, इंसान के अमल के ऊपर हर चीज का फर्क पड़ता है, लेकिन जितना इबादत को, नेकी को खत्म करने में और उसको डैमेज करने में और ब्लेमिश करने में जितना किरदार है बदनजरी का, उतना किसी और चीज का नहीं। जिसने एक दफा बदनिगाही की, हो नहीं सकता कि अगली दफा नमाज वो उस खुशू व खुजू से पढ़ ले जिस खुशू व खुजू से पिछली दफा पढ़ रहा था। लिहाजा पहली बात तो यह है कि वो अपने आप को बदनजरी से बचाए।